हवाओं में खिलते फूलों का एहसास है। जिंदगी का हर पल अब एक नई प्यास है। हवाओं में खिलते फूलों का एहसास है। जिंदगी का हर पल अब एक नई प्यास है। खुद को फिर से पाने का ये सिलसिला है। खुद को फिर से पाने का ये सिलसिला है कि हर पल एक नई दास्तां लिखने का यही तो वक्त है। Hello and welcome back, friends, to another episode of Aging Gracefully with Vikas Joshi. Embrace the wisdom, celebrate the journey, because life after 60 is for living, not for mere surviving. क्योंकि जो कुछ नहीं करते वो कमाल करते हैं. So today's topic is, friends, exploring the impact of nature and outdoor activities. जो नेचर का आउटडोर एक्टिविटीज में हम क्यों जाना चाहिए, दैट इज व्हाई वी शुड बी एंगेज्ड इन नेचुरल वे इन नेचर एंड आउटडोर एक्टिविटीज. दैट इज एक ऐसा टॉपिक चूज किया सो दैट वी विल अंडरस्टैंड, सो दैट वी शुड इम्बाइब इन अस. द मोर वी आर एंगेज्ड विथ नेचर, द मोर इट इज beneficial for us. So step into nature, step into life. That is what we are after it. So friends, before I start on this topic, I would like to repeat the things. Friends, we are not mere baggage. किसको हाथ में सब कुछ मिला अच्छा नहीं लगता है? सबको अच्छा लगता है. Everybody loves if he gets everything at where he is and as he is. कुर्सी पे बैठा है, हाथ में चाय मिल गई, खाना मिल गया, पानी मिल गया, सब हाथ में मिल रहा है, लेकिन साथ में एक लाइन आ रही है, अब तुम्हारे पास क्या काम है? तुम तो रिटायर हो चुके, तुम्हारे पास कुछ काम नहीं है. दिस लाइन इज ऑब्जेक्शनेबल एंड इट शुड बी ऑब्जेक्टेड, बिकॉज वी आर नॉट मियर बैगेज. अभी तक हम बिल्कुल हिम्मत से, पूरे एनर्जी से काम कर रहे थे किसी दूसरे के सपने पूरे करने के लिए. हमारे सपने तो थे नहीं क्या, या फिर छूट भी गए होंगे. कई लोगों ने अपने पूरे भी किए हो तो अच्छी बात है, लेकिन आमतौर पे इस सिलसिले में, जिंदगी के इस सिलसिले में हम अपने सपने छूट जाते हैं. दैट इज व्हाट आई एम ट्राइंग टू मेक अ पॉइंट ऑफ इन दिस सीरीज, बिकॉज दिस इज द टाइम दैट वी कैन कंप्लीट ऑन आवर ड्रीम्स. सो वी शुड बी एंगेज्ड इन आवर ड्रीम्स. सो अपनों लोगों को बोलना चाहिए, नहीं, मुझे सब कुछ हाथ में नहीं चाहिए. आई विल टेक केयर ऑफ माई सेल्फ. I was independent and I am independent. I will not be dependent on you. That should be our motto. Because अगर एक बार आपको वो आदत हो गई, तो ये आदत ऐसी है कि आपको बहुत अच्छा लगने लगेगा. सब कुछ बैठे हो वहीं पर काम करना है. So you will be taking instructions. ये आप में कभी ये डेवलप हो जाएगा, समझ में भी नहीं आएगा, क्योंकि वो लाइन ऐड हो जाएगी. अभी तो तुम्हारे पास क्या काम है, रिटायर हो चुके हो, बच्चों को स्कूल बस तक छोड़ के आओ, बच्चे को स्कूल से लेके आओ. ये अपने दादा दादी होने का काम करना होता है. वी लव दैट, नो डाउट अबाउट इट, बट इट शुड बी ऑन आवर से. तुम रिटायर हो चुके हो, तुम्हारे पास काम है इसीलिए ही काम करो. नहीं, मुझे अपने बच्चों से प्यार है इसीलिए मैं कर रहा हूं. दैट शुड बी द वे. आई लव माई ग्रैंड चिल्ड्रन. आई वुड लाइक टू स्पेंड मोर टाइम विद देम. ये अगर है तो ये होना चाहिए जज्बा, ना कि अभी तुम्हारे पास क्या काम है, रिटायर हो चुके हो तो अभी बच्चों को स्कूल तक छोड़ के आओ, स्कूल बस तक छोड़ के आना, उनको लेके आना. नो, नॉट एट ऑल. It should be with love, and it has to be with love. It will be with love only if you believe in yourself. You refuse to become a baggage, to be carried over first by you, then by the others. No, not at all. And this is the reason that we have started this series for. We are not mere people who would be treated as a baggage after an age just because I have stopped generating income. No,
अभी तक जो भी आपने किया अपने फैमिली को दिया वो बहुत है। अगर उनको एहसास नहीं है तो दिलाना पड़ेगा। आप नहीं होते तो आपके बच्चे ना तो पढ़ते ना इतने बड़े होते। कौन भरता उनकी फीस? स्कूल की फीस, कॉलेज की फीस, पढ़ाई की फीस कौन भरता? एनीथिंग शुड नॉट बी रिलेटेड टू मनी, बट मनी इज इंपॉर्टेंट। सो बी इंडिपेंडेंट. Don't mix in your world with their world. Let them enjoy their world. Create your world. This is the right time. Hence this series. So friends, explore the impact of nature and outdoor activities is important for the life to live for. So this will improve your physical health because nature encourages movement which maintains mobility and strength, reduces the risk of chronic diseases and enhances the vitality. है ना? जब हम सुबह क्या करते हैं, जब every time when we started this series, I was majorly I was talking on the advisories जो बहुत ही आजकल बम्बार्डमेंट हो रही थी सोशल मीडिया पे। 60 उम्र के, ऐसे लगने लगा कि 60 उम्र के हो क्या गए, तुमको अभी एक साथ में डॉक्टर लेके चलना है। अरे वो डॉक्टर भी तो 60 साल का होने वाला है। तो what is he doing? He is keeping himself engaged. He is in that profession which it depends on him whether he has to stop that profession or not. Yet the people who believe in him will be in touch with him. He may be of any age, isn't it? हम अपने डॉक्टर को नहीं छोड़ते हैं क्योंकि उसको अपने इन एंड आउट्स मालूम हो जाते हैं। अपना एक बिलीफ है कि इनकी अब दवाइयां लूं तो अच्छा होता है। लेकिन दवाइयां लेना जरूरी है कि डॉक्टर को पूछो, वो भी ना बोलेगा। वो बोलेगा सुबह आप वो चलने चले जाओ। दैट इज व्हाट वी स्टार्टेड। सो merely following the health advisories, instead of that, why not connect with the nature? सुबह का वॉक होना चाहिए। मैं घर में बहुत चलता हूं। अरे घर में चलना अलग बात है, मैं खड़ा रह के बहुत काम करता हूं, वो अलग बात है। That should not at all be related to the morning walk. Morning walk is necessary because it gives you energy. बाहर निकलो घर से, वॉक फॉर 20 to 30 मिनट्स कोशिश कीजिए। मैं आपको एश्योर करता हूं उस दिन जिस दिन आप चल के आओगे, योर एनर्जी लेवल्स विल बी हाई एंड यू विल बी मोर एनर्जेटिक थ्रू आउट द डे। सो दैट इज व्हाट nature also is helping you. So why not get accompanied or get accustomed with the nature? है ना, कुदरत ने ही दिया हुआ है। वो बाकी सारे एडवाइस आप फॉलो कर सकते हो। जैसे कुछ लोग बोलते हैं कि नंगे पैर आप घास पे चलना चाहिए तो इट हेल्प्स यू फॉर योर बॉडी सर्कुलेशन एंड ऑल दोस थिंग्स। फॉलो दैट, नथिंग रॉन्ग इन दैट। सुबह जाओ चलने, मिलो लोगों से। नॉट नेसेसरी हम उम्र, पीपल आर रेडी टू टेक योर एडवाइजेस। आपके पास नॉलेज है, आपके पास एक्सपीरियंस है, तो किस बात का डर है? डोंट जस्ट सिट आइडल एट होम, बी एंगेज्ड इन समथिंग। सो नेचर इज द बेस्ट सॉल्यूशन। सो इट विल गिव यू मेंटल क्लैरिटी। जब बाहर निकलोगे, बातें करोगे, तो योर ब्रेन विल बी एक्टिव। मैं हमेशा कहता हूं अगर कोई भी चीज, हमने भी वही सीखा हुआ है, अगर जो चीज इस्तेमाल नहीं करोगे खराब हो जाती है। दैट इज नेचर्स रूल। तो ब्रेन नहीं चलाओगे तो जाने वाला है ना। यू आर नॉट एट ऑल गिविंग यू एनीथिंग टू ईट फॉर। तो आइदर आप पास में रहोगे या फ्यूचर के डर से जियोगे। दोनों अच्छी चीजें नहीं है, बिकॉज यू हैव टू लिव इन द प्रेजेंट, because you have to create your own world. So be friendly with the nature. भगवान की देन है। भगवान अपने सारे भक्तों में बाइफरकेट नहीं करता है, ये हम ही डिसाइड करते हैं, क्योंकि भगवान तो बातें करता ही नहीं है। So get accustomed with the nature because this will help you to get your emotional resilience. जो इमोशंस आप में दबे हुए हैं या आपको बुरा भी लगता हो जब कोई बोलता है कि अभी आप तुम्हारे पास क्या काम है, बैठे हो खाली, तो चला ये काम कर दो,
अरे तुम ये काम कर, तो सिर्फ बोल सकते हो। अभी तो मैं भी वही काम कर रहा था ना। मैं तो अपने नौकरी धंधा बिजनेस जो भी कर रहा था उसमें मैं बिजी था, लेकिन फिर भी घर के सारे काम मैं कर भी रहा था। तो आज ऐसा क्या हो गया कि आपने ये टैगलाइन अटैच कर दी? डोंट अटैच दैट टैगलाइन। आई एम इंडिपेंडेंट, and that emotional resilience is necessary because that will boost your confidence, and you will be in on the path to create our new world. होगा, होता भी है, बस थोड़ी कोशिश करनी पड़ती है, थोड़ी सी तकलीफ भी होगी। When you tell your family members, you should not be so blunt, but you have to be blunt. अब उनको बोलना भी पड़ेगा, अगर मुझे बैगेज बना के रख दोगे तो मुझे तकलीफ होने वाली है, उसके बाद वो तकलीफ आपको होने वाली है। बिकॉज मर्सी डेथ अभी तक अपने लीगली नहीं हुआ है। और क्यों करें हम लोग? अभी तक पूरे जिंदा दिली से जी रहे थे। व्हाई डेथ अबाउट? व्हाई शुड वी वरीड अबाउट द फ्यूचर? वी आर इंडिपेंडेंट एंड वी विल बी। दैट शुड बी आवर मोटो. That should be our attitude. That should be our emotions also. This emotional resilience will be boosted if you work along on yourself and get on with the nature. Outdoor activities में engage रखो. Your body should be active throughout the day. फिर आप खुद बोलने के बजाय लोग बोलने लगे, यार ये तो बहुत बिजी रहता है. That should be the way. So this will, in a way, this will enhance your social connections. अब बाहर निकलोगे, लोगों से मिलोगे, अपना ग्रुप फॉर्म करोगे, है ना? मैंने कहा कि आप सुबह वॉक करने चले जाते हो तो बहुत सारे ग्रुप फॉर्म होते हैं. लाफिंग ग्रुप है, योगा ग्रुप है, सिर्फ चर्चा करने के लिए लोग एक साथ मिलते हैं, ये भी होता है. सो व्हाई नॉट शेयर योर एक्सपीरियंसेस? यू आर नाउ हैविंग गुड कनेक्शंस विद अदर्स. यू आर क्रिएटिंग योर वर्ल्ड, इजंट इट? क्यों पुराने लोगों में ही फंसे रहो? अब तो बहुत सारे लोग हैं. अब आपका जो ग्रुप फॉर्म हो रहा है वो रिच होगा, वी बोथ इन एक्सपीरियंस एंड नॉलेज ऑल्सो. एंड दैट विल बी मोर इंटरेस्टिंग पार्ट बिकॉज नाउ यू आर हैविंग द terrific confidence on the subject you were in. आपका एक्सपर्टाइज है वो. So now you will be a guiding pole to others. Now this will happen only if you move out of your shell. एक कुर्सी पे बैठे रहने से और फिर अपने ही मेरे को ऐसा ट्रीटमेंट मिला, ऐसा मिला, ये रोने से कुछ नहीं होने वाला. क्यों रोए? याद करो आपके वो दिन जब आप यंग थे और अपनी पूरी जिंदगी किसी दूसरे की जिंदगी बनाने के लिए खपा दी. तब नहीं रोए, तब रोने की क्या जरूरत है? अब तो बिल्कुल अपराइट जीना है, सेल्फ रिस्पेक्ट से जीना है, इंडिपेंडेंट जीना है. वी कैन नॉट बी डिपेंडेंट पीपल, शुड नॉट बी. नाउ दिस विल आल्सो हेल्प यू फॉर योर स्पिरिचुअल ग्रोथ बिकॉज nature inspires reflection, offering a deeper sense of connection with life cycles and personal growth. It provides peace and perspectives, है ना? जब आप बातें करोगे, आप ये कोई बोलने की जरूरत भी नहीं है. इट इज अ नेचुरल प्रोसेस. आप रिटायर होने के बाद आदमी भगवान का नाम लेने में ज्यादा टाइम बिताने लगता है. नथिंग रॉन्ग इन दैट. आई एम टॉकिंग ऑफ स्पिरिचुअलिटी इन दिस स्पेसिफिक सेंस. लोग जाते हैं, मंदिर में जाते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं. गेट कनेक्टेड. मंदिर तो सबसे अच्छा एरिया है बिकॉज वहां पे द बेस्ट पार्ट इज दैट द वाइब्स देयर आर पॉजिटिव. नो वन इज अटरिंग एनी अदर अनपार्लियामेंट्री लैंग्वेज और एनी अदर. झगड़ा बिगड़ा नहीं होता है वहां पर. क्यों नहीं होता है? भगवान की जगह है. उससे पीस वाली जगह तो हो ही नहीं सकती. तो सुबह मंदिर में चले जाओ, क्या प्रॉब्लम है? Instead of getting upset with some things which you didn't appreciate for, go on your independent way, mix up with the nature. तब मैं कहूंगा कि देखो, आप जाओगे तो आप भी कहोगे भगवान है. See, we always blame God. देखो भगवान ने मेरे पास ये करते रहते ना हम लोग. क्यों मालूम है? क्योंकि भगवान जवाब नहीं देता है.
अब क्या वो वन वे होता है? वी आर टॉकिंग विद गॉड, गॉड इज नॉट रिएक्टिंग एट ऑल, सो वी आर हैप्पी, मैंने तो बोल दिया। खुद को पूछो, अगर वो चालू हो जाए भगवान भी, तो क्या होने वाला? सो बेटर वे, कीप योर सेल्फ एंगेज इन द एक्टिविटीज विच यू लाइक फॉर। मैं तो हमेशा कहता हूं, सुबह होने के बाद एक चक्कर मंदिर में होना चाहिए। देयर आर ऑलवेज पॉजिटिव वाइब्स। अनपार्लियामेंट्री वर्ड्स होंगे ही नहीं, वहां पे झगड़ा होता ही नहीं। किसी भी मंदिर में जाओ, मंदिर जाओ, गुरुद्वारा जाओ, जो भी आप फॉलो करते हो फेथ, वो शांत एरिया, बैठ जाओ वहां पर 15-20 मिनट, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप जितना बैठ, कोई पूछने वाला भी नहीं है। You see, that is the way we should look at it. So this will now instill a purpose for your life. जब आप बाहर निकलोगे, लोगों से मिलोगे, हम उम्र से मिलोगे, यंग जनरेशन में भी मिल सकते हैं, बिकॉज पीपल आर इंटरेस्टेड इन अंडरस्टैंडिंग द वेज ऑफ लाइफ विथ योर एक्सपीरियंस एंड नॉलेज। देयर आर पीपल हु लव टू हियर योर स्टोरीज। हाँ, आप गाइडिंग पाथ कैसे बनाओगे? So you have to generate these things. Now this will have a sense of purpose to give back to the society. You have to know. It is not necessary that you should think in that way, but I think in that way. It is a way that you should have. अगर है आपके पास नॉलेज, शेयर करो, जनरेट अ गुड पीपल। क्यों नहीं हो सकता? हो सकता है। कोशिश नहीं की अभी तक हमने, क्योंकि ये सोच ही नहीं थी। हम पुरातन काल से जो भी समझते आ रहे हैं, एक आदमी जिंदगी में आ गया, फिर उसने पढ़ाई कर ली, फिर उसने कॉलेज कर लिया, फिर उसने कुछ भी एक्वायर कर लिया, कोई डिग्री, फिर उसने नौकरी कर ली, फिर रिटायर हो गया, एंड देन ही बिकेम अ बैगेज, एंड विद इन से 5 to 10 years ही इज डेड। ये लाइफ था ना अपना। देख लीजिए पीछे कभी भी, अपने पास सारे, अपने पहले वाली जनरेशन का भी देख लीजिए। We have started this series for this main reason, on retirement, or seeking on getting retired, or on accepting a retirement earlier. It doesn't mean that the person has become redundant. It only means that he wishes to complete his dreams. He cannot be a dependent person. He has to be independent. This is what our series is for. अगर आपके पास समय मिल गया आपको, तो आप थोड़ा रिलैक्स कर लो। अरे जिंदगी भर, सुबह से लेके, मुंबई रहने वाले लोगों के लिए मैं खास तौर से बोलूंगा, दे वर रनिंग एट द टाइम ऑफ लोकल्स। ट्रेन बस पकड़नी है, जाना है, 1-2 घंटा तो ट्रैवलिंग में जाता है, कहीं भी जाना हो तो। रिलैक्सेशन टाइम था ही नहीं। दिमाग में सिर्फ पहले प्रेशर्स थे, कभी टारगेट्स थे, कभी बिजनेस का टारगेट था, कभी नौकरी का टारगेट था, जो भी था वो टारगेट्स थे। रिलैक्स कब थे हम? नहीं थे। वो जिम्मेदारी खत्म होती नहीं तो घर पे जिम्मेदारियां बढ़ती चली गई। माँ बाप उम्र के होने लग गए, बच्चे जवान होने लग गए, वाइफ को द रिक्वायरमेंट्स बढ़ने लगी। ऑल दीज रिक्वायरमेंट्स वी वर टेकिंग इन आवर माइंड। रिलैक्स कब थे? नहीं थे। तो अब है ना समय। So if you have got some time after getting engaged into nature and outdoor activities, also relax for some time, sleep, have a sound sleep. It is a necessity, friends. ये जो मैं अभी भी कहता हूं कि वर्क लाइफ बैलेंस जिनका भी बिगड़ा हुआ है, जो अभी हमारा नेक्स्ट जनरेशन है, वी शुड नाउ परकोलेट दीज थिंग्स। बाबा इतना टेंस और प्रेशर लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि एक बात यकीन से मानिए, जो आपके तकदीर में है वो आपको मिलेगा ही, कोई रोक नहीं पाएगा उसको। और जो आपको तकदीर में नहीं है वो आपको कोई दे भी नहीं पाएगा। बट डोंट रन ब्लाइंडली फॉर समथिंग। लेट देयर बी सम वर्क लाइफ बैलेंस, लेट देयर बी सम होम। रिलैक्सेशन टाइम इज इंपॉर्टेंट। नींद बहुत इंपॉर्टेंट है, होनी चाहिए पूरी। सो
Now the actionable points would be: take a walk on the morning, engage in mentally stimulating outdoor activities, कुछ नया सोचो, कुछ नई परकोलेट करो तो नया कुछ चालू हो जाएगा. Spend some time in nature. आपके घर में गार्डन होगा तो गार्डन में जाइए. That is important. You should spend some time with nature. You can always join some local activities. आपके एरिया में सोशल वर्क करने वाले लोग हैं, उनको ज्वाइन कर लीजिए. गार्डनिंग तो मैं कहता ही हूं, इट इज वन ऑफ द पार्ट, लेकिन सोशल एक्टिविटीज में आप लोगों की हेल्प कीजिए. कीप योरसेल्फ बिजी. डोंट अटैच दीज थिंग्स विद मनी. नो नो, ये मत करना, नहीं तो फिर ये सारा एक्सरसाइज फिर वहीं पे चला जाएगा जहां से शुरू किया था. भाग रहे थे ना हम लोग जिंदगी भर, वो नहीं करना है. सनलाइट में जाना जरूरी है. थोड़ा सनलाइट आना चाहिए. सनलाइट में अपने एक्टिविटीज करनी भी चाहिए. सो स्टार्ट विद दीज थिंग्स. द फर्स्ट थिंग यू स्टार्ट विद इज नॉट कंसोलेट, यू स्टार्ट विद इज मॉर्निंग वॉक. एक फिक्स समय कीजिए. द टाइम टेबल शुड बी फिक्स्ड. इतने समय को मुझे चलने जाना है. बस एक बार अपना ग्रुप फॉर्म हो जाए, बाकी ऑटोमेटिक होने लग जाएगा. So start with it. So now you answer this question. Do you currently spend at least 20 minutes outdoors daily? ये करते हो क्या? ये अगर ये सारा आपने समझ लिया है तो आंसर दिस क्वेश्चन आफ्टर दैट. क्यों अभी ये सारी चीजें करना जरूरी क्यों है? क्योंकि हवाओं में खिलते फूलों का एहसास है हमको. हवाओं में खिलते फूलों का एहसास है. जिंदगी का हर पल अब एक नई प्यास है. खुद को फिर से पाने का ये सिलसिला है. खुद को फिर से पाने का ये सिलसिला है कि हर पल एक नई दास्तां लिखने का यही तो वक्त है. सो फ्रेंड्स, बी एंगेज्ड, बी इंडिपेंडेंट than डिपेंडेंट. We meet again in another episode of Aging Gracefully with Vikas Joshi. Embrace the wisdom, celebrate the journey, because life after 60 is for living, not for mere surviving. क्यों? अरे जो लोग क्यों कुछ नहीं करते वो कमाल करते हैं. Till then, bye bye. Enjoy the day, friends. Enjoy the life. It is a one-time activity. Do enjoy.